क्या आप जानते हैं डेयरी फार्मिंग में गंदगी को साफ करना सबसे मुश्किल कामों में से एक है। सबसे पहले यहाँ जानवरों को साफ सुथरा रखने के लिए रोज नहलाया जाता है। इतने सारे जानवरों को हाथों से नहीं नहलाया जाता, बल्कि इसके लिए मशीनें लगी होती है। सबसे पहले गायों पर लगी गंदगी और गोबर को एक ब्रश द्वारा साफ किया जाता है, जो गोल गोल घूमकर इनके शरीर से सारी गंदगी को हटा देता है। फिर इन गायों को पानी से भरे हुए तालाब में डाला जाता है। इस पानी में ऐसे केमिकल डाले जाते हैं जिससे जानवरों के शरीर पर खून चूसने वाले कीड़े नहीं लगते हैं। फिर इनको अच्छे से नहलाने के लिए बाथिंग मशीन से गुजारा जाता है। वहीं इनके किए हुए गोबर को साफ करने के लिए कुछ इस तरह के ट्रैक्टर का इस्तेमाल करते हैं, जो सारी गंदगी को खींचकर बाहर निकाल देता है। और तो और इन गायों को मच्छर मक्खियों से बचाने के लिए कुछ इस तरह के धुएं वाले केमिकल का छिड़काव किया जाता है।